इस पृथ्वी का सबसे बड़ा स्तनपायी प्राणी हाथी को सबसे ताकतवर जानवर माना जाता है। वैसे तो इस भारी और विशालकाय जीव के आगे बड़े बड़े पस्त हो जाते हैं, परंतु अटपटी बात यह है कि हाथियों को मच्छर, मक्खी, चींटी आदि से बहुत समस्या होती है। दरअसल 1 इंच तक मोटी खाल होने के बावजूद हाथियों की त्वचा बेहद संवेदनशील होती है, जिससे मक्खी, मच्छर अथवा चींटियों के काटने पर उनके शरीर पर गहरे घाव हो सकते हैं। इसी वजह से चलते हुए हाथी अपनी सूंड से फूंक मार मार कर रास्ता साफ करते हैं।